अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल डाइनिंग सीक्रेट्स। जी तो व्यूअर्स, आज हम एक ऐसा ड्रिंक तैयार करेंगे जिसमें हम खांसी को हमेशा हमेशा के लिए बोल देंगे टाटा बाय बाय। जिस तरह से जाती हुई सर्दी में दोबारा बीमारियां फिर आ रही हैं, तो जिसमें खांसी टॉप पे है, तो आज हम एक ऐसा ड्रिंक बनाएंगे जिससे हम अपनी खांसी का इलाज कर सकें। इस ड्रिंक को तैयार करने के लिए जो हमारे पास इंग्रेडिएंट्स हैं वो आप नोट कर लें। सबसे पहले है जी मिल्क, साथ ही मैंने ली है हाफ़ टी स्पून मेरे पास हल्दी है, 9 ब्लैक पेपर ली है मैंने, और 3 मेरे पास हैं छोटी इलायची, सब्ज़ इलायची। अगर आपने 1 कप बनाना है तो फिर हाफ़ से भी हाफ़ टी स्पून हम इसमें हल्दी का यूज़ करेंगे, 3 ब्लैक पेपर लेंगे और 1 लेंगे छोटी इलायची। मैं 3 कप बना रही हूँ, इसलिए मैंने इसको उसी क्वांटिटी से इसको मैंने ज़्यादा कर लिया। जी तो व्यूअर्स, अब हम बढ़ते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। सबसे पहले एक पैन लेंगे, इसमें 3 कप दूध के शामिल कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब वेट करेंगे कि दूध को बॉयल आ जाए। दूध में बबल्स बनना स्टार्ट हो गए हैं। अब हम इसको हिला देंगे अच्छे से, ताकि जो दूध है वो पैन के साथ लगने ना पाए। इस तरह से दूध में अच्छे से बॉयल आ चुका है। अब हम इसमें शामिल कर देंगे जी छोटी इलायची, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साथ ही इसमें शामिल कर देंगे ब्लैक पेपर और इसको अच्छे से कर देंगे मिक्स, इस तरह से। आफ्टर 2 मिनट्स में इसमें शामिल कर दूंगी हल्दी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम वेट करेंगे कि दूध में अच्छे से बॉईल आ जाए, और साथ ही इसके टेस्ट को अच्छा करने के लिए इसमें शामिल कर दूंगी शुगर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ताकि ये जो ड्रिंक है वो इजीली आपसे पिया जा सके। फाइव मिनट तक मैंने इसको अच्छे से पकाया है। दूध में अच्छे से बॉईल भी आ चुका है, आप देख सकते हैं। इसी के साथ ही मैं फ्लेम को ऑफ़ कर दूंगी। जो ड्रिंक हमारा है वो तैयार हो चुका है। अब मैं इसको सर्व करूंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी तो व्यूअर्स, जो हमारा कफ़ ड्रिंक है वो तैयार हो चुका है। जिसको भी कफ़ होती है वो लाजमी इस रेसिपी को ट्राई करें, इस ड्रिंक को लाजमी पिएं। आपको इंशाल्लाह बहुत जल्द फ़ाका होगा। और ये बहुत ही बेहतरीन ड्रिंक है, मेरा आज़मूदा है, इसलिए मैं आपसे भी ये शेयर कर रही हूँ। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही सिंपल है। आप इसको 2 to 3 टाइम्स लेंगे तो इंशाल्लाह कम्प्लीटली आपकी जो खांसी है वो दूर हो जाएगी। जी तो व्यूअर्स, इस तरह की अच्छी अच्छी रेसिपीज़ टोटके देखने के लिए हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और कमेंट्स। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए जी। अल्लाह हाफिज़।